देखिए गैस ए मालिक, अरे उबल अंडा गए हम बोल रहा है। लोग। अरे पगला, तोर पिछवाड़ा नहीं जल रहा है, बुला ना रे। कोई फायदा है? जब तक हम लोग के देह पे दरार नहीं आएगा मालिक मानवे नहीं करेंगे। आइए मालिक। हाँ। कहाँ क्रैक आया है रे जो चिल्ला रहा है? मतलब जब तक हम लोग का फटेगा नहीं तब तक आप नहीं मानिएगा। नहीं नहीं चुपचाप पूछ मानेंगे लो अभी। पिछवाड़ा में आग लगा के बोलते हैं चुपचाप उछल भाई, लाइक वाइक करो। भाई क्रिया खा रहे हैं मालिक, उबल गए हैं। बगल चटिया साली झूठ भी बोलेगी तो उसके बाद तो यकीन कर लीजिएगा, लेकिन हम लोग का सच भी झूठा लगता है आपको। नहीं करेगा बकवास, 10 मिनट और रुक। 10 मिनट अबे 10 और मिनट उबल में हम लोग भाई, लदौनी पे चौकी अंडा बाहर भी फेंक बोला देगा। नहीं। आए आए देख लो अब कहने क्या उबल सब कर गया। रहे हैं। अरे